कितने लोग थे। आप दिल्ली की दशा देख लीजिए कि आखिर मकान क्यों बंद कराया गया, पॉल्यूशन कैसे बढ़ गया है, खांसी कैसे आ रही है। अपनी खांसी तो केजरीवाल ने पूरे दिल्ली वालों को भेज दिया। इस तरीके से नहीं होना, किसी का मकान बनना रोकना, निर्माण रोक देना, कंस्ट्रक्शन रोक देना, मजदूर कहाँ जाएंगे, तो आखिर ये पैसा ही कहाँ जाएगा। उस तरीके का काम। अभी आपने एक सेना बनाने की आह्वान किया, क्या है मामला, कौन सी सेना बना? मैं इनको ये बताया कि पहले बंदूक में ताकत, अब बटन में ताकत है। बंदूक उठाने की जरूरत नहीं है, डंडा उठाने की जरूरत नहीं है, झंडे में ताकत है। हिस्सा झंडे से मिलता है, झंडे के नारे से मिलता है, विचारधारा से मिलता है। आपका निषाद राज का झंडा है, दलितों ने झंडा उठाया तो हिस्सा पाया, यादव भाइयों ने भी हिस्सा, लेकिन हम लोग निषाद राज के वंशज हैं, हम सबके हिस्सेदारी की बात करते हैं। निर्बल जो हो गए, जो लोग जो राजनीति के शिकार हो गए, वो आज निर्बल है, जो हिस्सेदार हो गए सबल हैं। तो जितने निर्बल हैं उनको चाहिए निर्बल इंडियन शोषित महाराज ढंग का ये झंडा उठाइए, राजनीतिक सेना अपनाइए कि आप अब पतन में अब पतन में ताकत है, बंदूक में नहीं, अब गोली में नहीं, गोली में ताकत है। जय निषाद राज का नारा लगवाइए, फिर से राम राज लाइए, सभी जाति धर्म के बल। मैंने गांव में बताया कि ये पॉलिटिकली भी होस्ट है, इन्हें होश में लाने के लिए मैंने एक प्रोग्राम बनाया है। रीच द वोटर, वोटर के पास जाना है, रीच द वोटर, टीच करना उनको, ये पढ़ाना है और सही जगह वोट डलवाना है। मैंने ये कहा है उससे कि कौन कौन सी सरकारें तुम्हें धोखा दी हैं, तुम्हें मालूम हो गया है। अब उन सरकारों के पीछे नहीं रहना, अपनी सेना बनाकर, अपनी राजनीतिक सेना बनाकर अपने वोट को इकट्ठा करो। पाया यादव भाइयों ने हिस्सा, लेकिन हम लोग निषाद राज के वंशज हैं, हम सबके हिस्सेदारी की बात करते हैं। निर्बल जो हो गए, जो लोग जो राजनीति के शिकार हो गए, वो आज निर्बल है, जो हिस्सेदार हो गए सबल हैं। तो जितने निर्बल हैं उनको चाहिए निर्बल इंडियन शोषित महाराज ढंग का ये झंडा उठाइए, राजनीतिक सेना बनाइए कि आप अब बटन में अब बटन में ताकत है, बंदूक में नहीं, अब गोली में नहीं, गोली में ताकत है। जय निषाद राज का नारा लगवाइए, फिर से राम राज लाइए, सभी जाति धर्म। मंत्री जी, आपके सरकार के डिप्टी सीएम मुस्लिमों को बिरयानी के तेज पत्ते से तौल रहे हैं, ये कैसी राजनीति है? देखिए कौन क्या कहता है उसको हम नहीं जानते हैं, लेकिन इस पे आपकी क्या राय है? मुसलमान भाइयों से इतना कहूँगा कि सच्चर कमेटी की रिपोर्ट कहती है कि मुसलमान SC/ST से भी बहुत गरीब है। 70 साल से बहकावे में आकर जैसे सपा बसपा कांग्रेस वोट देते रहे और गरीबी सर पर वोट लेते रहे। आज के दिन में हमारी सरकार उनको बिना भेदभाव उनका घर बना रही है, उनके बच्चों का इलाज करा रही है, उनको भी हम खाद्यान्न दे रहे हैं, हर योजनाओं में उनको बराबर की हिस्सेदारी दे रहे हैं। तो आज के दिन में हम मुसलमानों के प्रति उतना वफादार है जितना हर एक। तो अब गांव में आप सेना बनवाएंगे? मैंने गाँव में बताया कि ये पॉलिटिकली भी होस्ट है, इन्हें होश में लाने के लिए मैंने एक प्रोग्राम बनाया है। रीच द वोटर, वोटर के पास जाना है, रीच द वोटर, टीच करना उनको, ये पढ़ाना है और सही जगह वोट डलवाना है। मैंने ये कहा है उससे कि कौन कौन सी सरकारें तुम्हें धोखा दी हैं, तुम्हें मालूम हो गया है। अब उन सरकारों के पीछे नहीं रहना है। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।